हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम पढ़ाएंगे आपको साउंड ऑफ वॉवेल ओ। तो इसमें क्या है, पैटर्न को देखिए, स्पेलिंग बोलिए, शब्द को बोलिए और सुनिए शब्द को, साउंड को। तो पहला है हमारा ओ एक्स, ऑक्स, बॉक्स, फॉक्स। इसे कैसे पढ़ेंगे? ओ प्लस एक्स, ऑक्स, ऑक्स। इसको हम कैसे लिखेंगे? ये हमारा क्या हो जाएगा यहाँ? ओ। इसकी साउंड क्या होती? क्स, क्स, इक्स, इक्स, क्स। ऐसे ही बॉक्स में क्या होता है? बो में बी की क्या साउंड होती है? बा, पेट चीरा वाला, प्लस ओ प्लस क्स। तो इसकी साउंड मिलके क्या हो जाएगी? बॉक्स, बॉक्स। इस तरीके से जोड़ेंगे हम, ब प्लस ओ प्लस बॉक्स। ऐसी इसकी क्या होगी साउंड? फा। इसकी होगी फा ओ क्स। तो ये क्या मिलकर बन जाएगा? फॉक्स, फॉक्स, फॉक्स। इसी तरीके से हमारा है ओटी, ऑट। तो पहला क्या दे रखा है? डॉट, DOT, डॉट, पॉट, हॉट और कॉट। तो आइए देखते हैं इसे जोड़ के कैसे लिखते हैं। कॉट, कॉट, कॉट माने क्या होता है? चारपाई। अगला है हमारा ऑग। क्या है बच्चों? ऑग, OG, ऑग। तो इसका हो जाएगा ड ऑग, फ ऑग। इसको हम क्या बोलेंगे? ड ओ ट। अगला है हमारा डॉग। तो ड ऑग, डॉग। अगला है हमारा डॉग, ड ऑग, डॉग। ये क्या हो जाएगा हमारा? डॉग। अगला है हमारा फॉग, फ ऑग। फॉग माने कोहरा, फ। इसको लिखेंगे हम फ ओ ग। क्या हो जाएगा हमारा? फॉग। अगला है हमारा लॉग, लॉग। तो ये क्या हो जाएगा? ल ओ ग, लॉग, ल ओ ग। फिर अगला है हमारा ज, ज ओ ग, जॉग। ये जॉग कर रहा है ना ऊपर बेबी, ये बच्चा देखिए, जॉग, जॉगिंग। तो जॉ हो गया। अब नेक्स्ट आता हमारा OP का, OG हो गया हमारा। अगला है हमारा होप, हॉप, हॉप। हाँ ओप, हॉप, हॉप, हॉप। देखिए, क ऑप, कॉप, ट ऑप, टॉप, म ऑप, मॉप। मॉप माने पोछा, टॉप माने लट्टू, कॉप माने पुलिस से संबंध है, हॉप ये गुड़िया रस्सी कूद रही है, हॉप। तो हो गया हॉप, क ऑप, ट ऑप, म ऑप। अगला है OAT, ओट। तो गोट, बोट और कोट। तो इसको कैसे बोलेंगे? ग, ग ओ ट, गॉट, गॉट। कैसे लिखेंगे? गॉट, गॉट, गॉट माने बकरी। अब ब ओ ट, तो क्या हो जाएगा? बोट। क्या हो जाएगा? बोट। ऐसी गोट, गोट। अब सब पे क्या हो जाएगा?
जो छोटा ओ है उसकी मात्रा चढ़ जाएगी। यहाँ पे छोटे ओ की मात्रा सब पे चढ़ जाएगी। टॉप, कोप, होप, गोट, बोट। और अगला क्या है? क, ओ, ट, कोट, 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 कोट। तो पूरे में क्या हो जाएगा? डॉग, फॉग, लॉग, जॉग। अब फिर क्या हो जाएगा? होप, कोप, टॉप, मोप। और अगला क्या हो जाएगा? गोट, बोट, कोट। तो ये सारे हमारे इसी तरीके से छोटे ओ की मात्रा सब पर चढ़ जाएगी, जितने भी हैं। तो इसमें सब पर छोटे ओ की मात्रा लगेगी। ऑक्स, बॉक्स, फॉक्स, डॉट, पॉट, हॉट, कॉट। तो चलिए अब हम पढ़ते आई एम द साउंड ऑफ ओ। तो क्या पढ़ेंगे इसे? ओ टी का कोट, डोट, गोट, नोट, लॉट, हॉट, पॉट, रॉट, डॉग, जॉग, टोग, हॉग, लॉग, बॉब, जॉब, मोब, सोप, रोब, कॉप, हॉप, मोप, टोप, पॉप, कोड, गॉड, नोड, पॉड, रॉड, बॉक्स, फॉक्स, पॉक्स, बॉय, जॉय, टॉय। तो इस तरीके से इनको, ये हमारे ओ साउंड की वोवेल हैं, इन्हें इस तरीके से हम पढ़ेंगे ओ के उच्चारण में। ओ का उच्चारण आएगा हमारा, ये क्या होगा? हमारे जो कॉन्सोनेंट है ना, सी, जैसे सी प्लस ओ प्लस टी, ट मतलब, तो को, कोट, छोटे ओ की मात्रा का पे चढ़ जाएगी, कोट, डोट। इस तरीके से हम साउंड को पढ़ेंगे।